Hey guys, welcome to my new vlog. इसको किसकी क्रेविंग हो रही है? इसको डोसे की क्रेविंग हो रही है, तो इसके लिए हम जा रहे हैं. Continue straight past Quintessence Landscape plus Architecture, then turn right. एंड डोसा खाने ऑब्वियसली. सो या इसके लिए मैं रेडी शेडी होके हमने ऐसे घर में तो नॉर्मली हम कैसे भी रह लेते हैं. पजामा एंड पैंट स्टाइल. This is laughing. Chicken veg होता है. मेरे को बिल्कुल नहीं पसंद आया सब्जी दाल. मैंने तो थोड़ा सा खाया है, बाकी अपनी बहन को दे दिया है. भाई तू खा ले. टेस्ट अच्छा नहीं आया. टेस्ट अच्छा नहीं आता था, मैं इसको बोल रही थी भाई तू खा ले. टू बी ऑनेस्ट सिर्फ गार्लिक का टेस्ट आ रहा है. अगर ऐसा लाफिंग वैसी होती है भाई मैं दोबारा कभी ट्राई करना नहीं चाहूँगी सीरियसली. गाइस इतना वाहियात लाफिंग फिनिश्ड कर. ठीक है भाई. अब हम जा रहे हैं डोसा खाने.